असम, ये तुम्हारी फर्स्ट टाइम की फर्स्ट बारिश है, क्या कैसा लग रहा तुम्हारे को? यार पूरे दिन में एक वक्त ऐसा होता है जब उसकी याद मुझे बड़ी शिद्दत से आती है, और ये बारिश की बूंदें चीख चीख के कह रही है कि वो मुझसे बहुत मोहब्बत करती है। ये मोहब्बत लाजवाल होती है। ये बारिश की बूंदें का एक एक कतरे की कसम कि वो जहाँ भी हो खुश हो, आबाद हो और मुझे याद कर रही हो। मेरा दिल उसको आवाज दे रहा है, तुम्हारे दोस्त को याद कर रही है। मेरा दिल उसे आवाज दे रहा है, इमरान खान।